तो यार फ़ालूदा किस किस को नहीं पसंद। फ़ालूदा बनाने में इतना मतलब वो रहता है ना कि कोई अच्छे से बना नहीं पाता। और जबलपुर में 2-3 लोग ऐसे हैं जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही टेम्पटिंग फ़ालूदा देते हैं, जो कि है KGN फ़ालूदा आइसक्रीम, जो कि हमें ये फ़ालूदा प्रोवाइड करते हैं काफ़ी अच्छे टेस्ट के साथ और काफ़ी हाइजीन के तौर तरीके से। तो जबलपुर में ये ज़रूर टेस्ट करने आना, क्योंकि जबलपुर में खाने पीने का आइटम्स बहुत हैं, तो आपको कमी तो लगने वाली है नहीं। तो आगे ज़रूर टेस्ट करना KGN फ़ालूदा आइसक्रीम में उनका फ़ालूदा। मैंने तो शाही रबड़ी फ़ालूदा टेस्ट